श्रीमद् भागवत गीता के अमर ज्ञान की जय हो। भगवान श्री कृष्ण की जय हो, श्रोता अर्जुन की जय हो, और उन सारे मनुष्यों की जो इस ज्ञान को आज भी उसी तरह धारण करते हैं। ये हमेशा रहने वाला ज्ञान रूप है। आइए दिव्य ज्ञान का 42वां श्लोक भगवान श्री कृष्ण के मुखारविंद से सुनते हैं। राम गोपाल भक्ति रस सागर पर ये उद्धृत उन्हीं के श्रीमुख के अनुसार, तस्माद् ज्ञान संभूत हितस्थं ज्ञानासिनात्मन चित्तेन संशय योगमातिष्ठोत्तिष्ठ भारत। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कह रहे हैं, लेकिन अर्जुन तो इसमें निमित्त मात्र है। पूरे संसार में अनेकों अर्जुन हैं जो दिग्भ्रमित हैं, कुछ कर नहीं पा रहे हैं और अपनी अपनी राह तलाश रहे हैं। उन सब के लिए ये श्लोक काम करता है। ये श्लोक आज भी सबके लिए शक्ति प्रदान करेगा। क्या कह रहे हैं भगवान श्री कृष्ण कि ज्ञान के द्वारा ये निश्चित करो कि क्या कर्म श्रेष्ठ है, उसको योग के द्वारा उसी पर लग जाओ। फिर अपने संशयों को, जो अज्ञान रूपी संशय हैं, उनको तलवार से काट डालो। ज्ञान की तलवार से काटकर और उठ खड़ा हो, युद्ध करो। युद्ध का मतलब यहाँ कोई लड़ाई नहीं है, लेकिन कर्म ही पूजा है और कर्म से ही मनुष्य संसार में जीत सकता है। ये सृष्टि, ये संसार सब कर्म से ही आधारित है, लेकिन इस पर पूरा ज्ञान ध्यान से ही विचरण करना चाहिए। इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे भरतवंशी अर्जुन, तू अपने अज्ञान जनित संशय को विवेक ज्ञान की तलवार से काट डाल और कर्मयोग में स्थित होकर या समत्व भाव में स्थित होकर युद्ध के लिए खड़ा हो जा। यहाँ पर अन्य मानवों के लिए कोई युद्ध की बात नहीं है। ये युद्ध शब्द ठीक नहीं है, लेकिन जो संसार का रोज के जो संसार में जो क्लेश रहते हैं मनुष्य के लिए, उनसे ही श्रेय निकाल सकते हैं। काव्य गीता इस श्लोक का इस प्रकार काव्य रूपांतरण करती है। सुनो इसलिए हे अर्जुन, सुनो इसलिए हे भारत अर्जुन, विवेक ज्ञान तलवार उठा लो, समत्व भावी बन जाओ कर्मयोगी, और संशय सारे तुम भेद डालो, और युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। उन अर्जुन के लिए तो केवल यही उद्देश्य है, लेकिन मैं जैसे राम गोपाल अपने जीवन में इस बाधा के आते जिस प्रकार दिग्भ्रमित हो रहा हूँ, बिना कर्म किए या योग रूपी ज्ञान के बिना ये संभव नहीं है। इसलिए श्री कृष्ण को नमन करते हैं। ये अमर ज्ञान हर एक के लिए है, केवल अर्जुन के लिए नहीं। जय श्री कृष्णा, जय श्री अर्जुन जी, जय श्री गीता जी, जय श्री काव्य गीता।